नमस्कार। सरल उपाय जो स्वस्थ बनाए। आज हम एक बहुत ही गंभीर समस्या है जो अक्सर हम अपने आस-पास, अपने घर में, अपने प्रियजनों में और बल्कि खुद में भी अक्सर महसूस करते हैं और इस समस्या से 2-4 हमें होना पड़ता है, जो कि है घबराहट। आप सब इस समस्या से कभी न कभी और बहुत लोग इस समस्या से जूझ रहे होंगे और अक्सर जो इस समस्या के कारण होते हैं, उनके अलावा सभी को ये अफ़ेक्ट करती है। तो उसका क्या निवारण है? कई दवाइयाँ जो क्लेम करती हैं कि उनसे खर्राटे बंद हो जाएँगे, कुछ डिवाइस भी बनाए गए, कोई नाक पकड़ने का डिवाइस है, कुछ प्लग बनाए गए, लेकिन ये सब चीज़ें एक समस्या का निवारण नहीं करती और अक्सर लोग जो हैं, इस बात से निजात नहीं पाते हैं। इस समस्या का हल ढूँढने के लिए हमने जो शोध किया, तो ये पाया कि इस समस्या का निवारण योग के पास है और बहुत ही सूक्ष्म व्यायाम, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे व्यायाम इस समस्या से हमको आज़ाद कर सकते हैं। कराटे होते क्या हैं? कराटे क्यों होते हैं? ये जानना बहुत ज़रूरी है। हमारी अंदर जो त्वचा और या फिर हमारी मांसपेशियाँ हैं, इस रीजन में ओरोफैरिंजियल रीजन जिसको डॉक्टर कहते हैं, ये जब ढीली पड़ जाती हैं एज के साथ या किसी और कारण से, तो अक्सर ये देखा जाता है कि इसमें ये ढीली पड़ने की वजह से जब आप लेट के साँस लेते हैं, तो जिस तरीके से हवा में कपड़ा फुसलाता है, तो जब हम साँस लेते हैं, तो साँस की वजह से ये भी उसमें फ्लैप की तरह फड़फड़ाती है। इसकी वजह से बहुत ही भयंकर आवाज़ होती है कई दफ़ा तो, मेरी भी होती थी। और इसका एक ही उपाय है कि हम उस स्किन को, उस मांसपेशियों को हम व्यायाम के द्वारा फ़र्म करें, उनको कसें, जिसकी वजह से ये इनका फड़फड़ाना हवा पैसेज में आने से बंद हो जाएगा। बहुत सिंपल सी बात। और इसके व्यायाम कैसे करेंगे हम? गले के लिए क्या व्यायाम किया जाए? इसके लिए क्या इक्विपमेंट चाहिए? तो इसका इक्विपमेंट तो भगवान ने हमारे को दे के भेजा है। बचपन में बहुत डाँट खाई हमने कि बहुत ज़बान चलाते हो तुम, क्योंकि हम चलाते भी थे। पता नहीं था कि यही ज़बान चलाना एक दिन हमारे काम आएगा और हमारे खर्राटों से हमें आज़ाद कराएगा। आइए देखते हैं कि ये व्यायाम हम अपनी ज़ुबान से कैसे करें। अपनी ज़ुबान को अपने ऊपर के दाँतों के पीछे लगाइए और इसको ऊपर के तालू पे स्लाइड करते हुए पीछे की तरफ ले जाइए जहाँ तक जाती है। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये प्रक्रिया किस तरीके से की जाए।
मान लीजिए ये आपका ऊपर का दांत है, आपने जबान इस पे लगाई और उसको पीछे की तरफ ऐसे दबाते हुए ले गए, फिर नहीं लगाई, फिर दबाते हुए ले गए थोड़ा जोर से। जब आप ये प्रक्रिया करेंगे और यहाँ पर महसूस करेंगे अपने, तो आपको महसूस होगा कि आपके जो मसल्स हैं यहाँ पर, उनके ऊपर काफी मूवमेंट हो रही है, उसके ऊपर एक्सरसाइज हो रही है, जिसकी वजह से वो फर्म महसूस होंगे आपको। ये प्रक्रिया 8 से 10 दफा करें। दूसरी प्रक्रिया हम करेंगे, नीचे वाले दांत पे अपनी जबान लगा के दबाएं और उसको नीचे की तरफ तालू पे खींचते हुए पीछे ले जाए। कैसे? वो भी वैसे कि ये नीचे से आपने लगाया और पीछे की तरफ ऐसे ले गए। और जब आप ये करेंगे तो आपको फिर वही महसूस होगा कि आपकी मांसपेशियों का व्यायाम हो रहा है। आप जब टच करेंगे तो आपको ये निश्चित तौर पे महसूस होगा। तीसरी प्रक्रिया जो हमें करनी है, वो अपने गालों इस पे, अब हम क्या करेंगे, अपनी जगह को, अपनी टंग को जितनी जोर से आप दबा सकें उसको दबाइए, दोनों तरफ 8-8 दफा। नतीजा वही है कि आपके मसल्स जो स्किन है उसकी टाइटनेस होनी शुरू हो जाए। अब यही प्रक्रिया हमारे करनी है कि जबान को बाहर तक निकालना सीधा, और इसको दबाएंगे हम, सपोर्ट देंगे स्पून से। स्पून सीधा रखिएगा, अंदर की तरफ जबान क्योंकि लगाएंगे और दबेगी वरना ही फिसल जाएगी, कहते हैं ना चमड़े की जबान है। तो मैं आपको साइड वे से दिखाऊंगा। ये भी हम दबा के इसको रिलीज करेंगे, फिर दबा के रिलीज करेंगे। ये करीब 5 से 10 सेकेंड तक आप इसको कंटिन्यू करिए और 8 दफा कीजिए। आपको अपने आप पहले दिन से महसूस होना शुरू होगा कि यहाँ पर आपके ओरोफेरिंजियल रीजन में जो टाइटनिंग शुरू हो गई। इसके बाद हमें सांस लेने की क्रिया करनी है कि आप दोनों नॉस्ट्रिल से सांस लीजिए लंबी, हम दोनों नॉस्ट्रिल से सांस लेंगे और फिर एक नॉस्ट्रिल बंद करेंगे और सांस छोड़ेंगे। ये प्रक्रिया भी हमें करीब 10 से 12 दफा करनी है। और रेगुलरली जब आप ये करेंगे आपको इसका रिजल्ट बहुत अच्छा दिखाई देगा और बहुत जल्दी आप देखेंगे कि आपके खर्राटे कम होने लगेंगे और बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे, जैसा कि मेरे अपने साथ हुआ। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सबसे ज़रूरी है कि इसको नियमित रूप से रेगुलरली करना है।
सोने से पहले करेंगे बहुत अच्छा है, वरना दिन में कभी भी करें, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आपको हर हफ्ते हम इसी प्रकार नए नए उपाय बताएंगे, वो सरल उपाय जो स्वस्थ बनाए। इसलिए आप हमें सब्सक्राइब करें और नीचे नोटिफिकेशन का बटन भी दबाएं, ताकि हमारे वीडियोस आपके पास पहुंच सकते हैं।